बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कराची में जारी मानसून की शदीद और मूसलाधार बारिशों के हवाले से ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त कराची के बहुत से इलाके शदीद गरज चमक के तूफ़ानों की लपेट में हैं और बहुत से इलाकों में हल्की से तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है और आने वाले चंद घंटों के दौरान आज रात अगले 24 घंटों के दौरान बारिशों की शिद्दत और मिकदार में मज़ीद इजाफा होगा और गरज चमक के साथ बारिशें अगले कई रोज़ तक वक्फे वक्फे से जारी रहेंगी। गरज चमक के तूफान कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तश्कील पा चुके हैं और मुसलसल मानसून हवाएं खलीज बंगाल से कराची की तरफ आ रही हैं और एक सर्कुलेशन कराची के पास मौजूद है और मगरिब की जानिब से नामालूम हवाएं कराची में पहुंच रही है। तो कुल मिलाकर 3 सिस्टम इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद हैं, जिसकी वजह से कराची में तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला जारी है और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का भी सिलसिला जारी है। अगले 24 घंटों के दौरान सैलाबी सूरत हाल का सामना कर